मेरे दोस्त, इस बात को थोड़ा गहराई से सोचना। अगर सच में पढ़ाई करके करोड़पति बनते हैं तो हमारे सारे के सारे टीचर करोड़पति क्यों नहीं हैं? और अगर सच में कॉलेज जाकर रोल्स रॉयस जैसी महंगी कार जाती है तो हमारे टीचर स्कूटर से क्यों आते हैं? क्यों कॉलेज में बिजनेस स्टडी पढ़ाने वाला प्रोफेसर बिजनेसमैन क्यों नहीं होता है? बचपन से हमसे एक झूठ बोला जाता है कि पढ़ोगे, लिखोगे, नवाब बनोगे। लेकिन ऐसा नहीं है। ज्यादातर अमीर लोग पढ़े लिखे नहीं हैं और सबसे ज्यादा बेरोजगार पढ़े लिखे लोग ही घूम रहे हैं। और मेरे दोस्त, ये एक कड़वा सच है कि अमीर बनने के लिए हमको डिग्री की जरूरत नहीं पड़ती। यदि आप मेरी इन बातों से सहमत हैं तो कमेंट में ओके लिखें और डेली खुद को बदलने के लिए हमें फॉलो करें।